पुरानी खांसी को जड़ से कैसे खत्म करें 2 मिनट में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नंबर 1, आपको 1 चम्मच शहद को गर्म कर लेना है और गर्म पानी के साथ सुबह ही ले लेना है। पूरे 5 दिन तक आपको ऐसा करना है। नंबर 2, आपको सौंफ का चूर्ण बना लेना है और हर रोज ही आपको खाने से पहले 1 चम्मच के बराबर ले लेना है। नंबर 3, आपको रोटी बिना घी के खानी है। नंबर 4, आपको दूध में 1 चम्मच गाय का देसी घी डालकर रोजाना पीना है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो एक प्यारा सा लाइक और एक प्यारा सा कमेंट जरूर करें। नंबर 5, छोटी इलायची आपको रोजाना 2 पीस खानी है। नंबर 6, मलट्ठी आप रोजाना चबाकर खाएं। नंबर 7, ऑयली तला खाना छोड़ दें। नंबर 8, ड्राई फ्रूट ना खाएं, दही लस्सी ना पिएं। हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।